मैं आपको सिखाऊंगी फोनिक साउंड ऑफ टू लेटर्स। चेंज हो जाती है, जैसे कि बी एच को हम भ बोलते हैं, भ। सी एच को हम च पढ़ते हैं, डी एच को हम ध पढ़ते हैं, एफ एच को हम फ पढ़ते हैं, जी एच को हम घ, घ से घर वाला घ। जे एच को हम झ, झ से झंडा वाला झ। के एच का साउंड होगा, के एच का ख, ख से खरगोश वाला। पी एच का फ, इसका भी फ से होगा। एस एच का श से होगा। गुड। टी एच को हम द भी पढ़ते हैं और दी भी पढ़ते हैं। वो कैसे होगा वो मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। सो गाइस, आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करना और प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आपको मेरी नेक्स्ट वीडियो जल्दी मिले। थैंक यू।